आउज़बीम बसमीम मेरे तमाम बहन भाइयों गोसफ़ इंटरटेनमेंट चैनल फाइव यूट्यूब और हुसैन शाह की जानब से असलम आज का वजीफ़ा जो मैं आपके लिए ले कर आया हूँ आपने थमनेल और टाइटर से भी अंदाज़ा लगा लिया होगा कि ये वो वजीफ़ा है कि इतना ताकतवर है के मैंने कहा मैं अपने बहन भाइयों के लिए भी लेके आऊँ ताकि हमारी ज़िंदगी में आसानी पैदा हो सुरय कौशल का बहुत ही पावरफुल वजीफा जुमरात जुम्मा हफ्ता तीन दिन ये वजीफ़ा पाल लें हर दिली मुराद पूरी होगी इन शह मजीद तफसीलत जाने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल यूट्यूब गोसएप इंटरटेनमेंट फाइव को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें और दूसरों तक शेयर जरूर कीजिएगा फेसबुक के ऊपर व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर दोस्तों शेयर करना भी सद का या है और मैं इस वजीफे का आपको कार भी बताता हूँ कि इसे वजीफ़े को शुरू कैसे करना कमेंट ज़रूर दिया करें ताकि मेरे हौसला भी बढ़ेगा और आपके इन्हीं कमेंट्स की वजह से मैं मज़ीद और भी इन श्ला आपके लिए रोज़ाना की बुनियाद पर ज़िंदगी बखैर वजीफ़ा लेके आता रहूँगा तो मैं वजीफ़ा शुरू करता हूँ आप गौर से कीजिए सुनीेगा पढ़िएगा और इसी के मुताबिक की अमल कीजिएगा इन शिंदगी बखैर इनशाला आपकी वजीफ़ा मुकम्मल करने से पहले ही वजीफ़ा मुकम्मल करने के बाद फ़ौर ही आपको ये जो है आपके हर मुराद इनशा जो भी नई है अल्लाह पर कबूल करेगा आपने ये वजीफ़ा सिर्फ तीन दिन करना है सिर्फ तीन दिन ये आपने वजीफा करना है सिर्फ तीन दिनों के अंदर अंदर आपकी जो भी बड़ी से बड़ी हाजत होगी जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफे को पढ़े हुए आपका वो मकसद इन तीन दिनों के अंदर अंदर पूरा हो जाएगा आपका मकसद कोई भी हो आपकी हाजत जितनी मर्जी बड़ी हो आपकी परेशानी कोई भी हो आप जिस भी मकसद के लिए इस वजीफे को पढ़ोगे आपका वो मकसद इन तीन दिनों के अंदर पूरा हो जाएगा आपने ये वजीफा जुम्हारात जुम्मा हफ्ता आपने ये वजीफा थर्सडे फ्राइडे और सैचरडे मतलब जुमरात जुम्मा और हफ्ता तीन दिन ये वजीफा करने शाह इन ये वजीफा करने से आपकी हर जाए था जा तो आपकी बड़ी से बड़ी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी सूर्य कोसर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है यह सूरत कुरान पाक के तीसवें पारे में है आपने जुमरात को यह वजीफा करना है और हफ्ते को ये वजीफा आपने ख़त्म करना है तीन दिन आपने ये वजीफा करना है जुमरात के दिन से लेके हफ्ते तक और जुमरात के दिन आपने नमाज फजर से स्टार्ट करना है नमाज फजर के बाद आपने अवल आखिर दरूश्री पालने और उसके बाद आपने सूर्य कोशर को पढ़ना है एक सौ उनतीस दफा सूर्य कोशर को पढ़ना है फजर की नमाज के बाद शुरू में द्रो शरीफ पालने और आखिर में भी ध्रू शरीफ पालने एक सौ उनतीस मरतबा सूर्य कोसर पढ़नी है नमाज फजर पढ़ कर आपने इस वजीफे को करना है फिर इसके बाद जब आप नमाज असर पढ़ने लगेंगे तो इस वजीफे को दोबारा करेंगे नमाज फजर के बाद फिर आपने नमाज असर के वक्त ये वजीफा करना है अव्वल आखिर द्रोशरीफ़ पढ़ लेना है फिर दरमियान में आपने एक मरतबा फिर एक सौ उनतीस दफ़ा सूरह कौसर पढ़ लेनी है मतलब नमाज असर की नमाज के बाद आपने द्रोशरीफ़ पढ़ना है शुरू में भी और आखिर में और उसके द्रो शरीफ के बाद आपने शुरू के द्रू शरीफ पढ़ने के बाद एक सौ उनतीस दफ़ा शुरह कौशर पढ़नी है फिर द्रो शरीफ पढ़ना है इसी तरह आपने जब नमाज इशा पढ़नी है नमाज रूटीन के मुताबिक आपने करना है इसमें कोई आपने तब्दीली नहीं करनी अपनी मर्ज़ी नहीं करनी जैसा वजीफ़ा बता रहा हूँ इसी तरह ही आपने इन्हीं ही ओकात में करना है ताकि आपके लिए आसानियाँ पैदा ये वजीफ़ा जर्द से जर्द इन शह असर पजीर भी होगा और कामयाबियाँ भी होगी नमाज इशा के बाद इसी तरह रूटीन से आप रूटीन के साथ जाने रूटीन से मतलब यह है कि जैसे आपने फजर की नमाज़ में पढ़ा कि शुरू में द्रू शरीफ़ फिर एक सौ उनतीस मरतबा सूर कोसर फिर आखिर में द्रू शरीफ़ फिर असर की नमाज के बाद आपने शुरू में द्रो शरीफ दरमियान में एक सौ उनतीस मरतबा सूर कौसर फिर द्रो शरीफ इसी तरह आपने इशा की नमाज में भी शुरू में द्रो शरीफ पढ़ना है फिर एक सौ उनतीस मरतबा सूरह कौसर पढ़नी है और फिर दूसरी पढ़ना है इस ऐसी ही तरह तीनों दिन आपने ये ही जो वजीफा बताया इसी के मुताबिक ही आपने तीनों दिन आपने ये वजीफा करना है आपकी कोई भी आ जाता है कोई भी मकसद है उसको जेहन में रख के आपने ये वजीफ़ा करना है वजीफ़ा करते वक्त पूरा ध्यान आपका वजीफ़े पर होना चाहिए दिल में कोई भी शक नहीं ले आना पूरा ध्यान वजीफ़े पर आप रख कर आपने ये वजीफा करना है इन श्ला इन वजीफे को करने के बाद आपकी अल्लाह से मांगी हुई हर दुआ कबूल होगी दुआ के लिए हाथ उठा लें ऐ परवरदिगार ए वाह शरीक ए मोहम्मद अरबी के महबूब ए आखर जमा के महबूब ए मोहम्मद अल मोहम्मद के पैदा करने वाले ऐ पूरी उम्मत को पैदा करने वाले ऐ पूरी कायनात को पैदा करने वाले बनाने वाले हम भी तेरे बंदे हैं गुनाहगार बंदे हैं हमारे ऊपर भी रहम कर हमारी परेशानियां ख़त्म कर हमारे घरों पे रहमत नाजर कर या परवरदिगार जो भी परेशानियां हैं हमारे ऊपर परेशानियों के दरवाजे बंद कर दे आसानियों के दरवाज़े खोल दे हमें अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर जाल्ला तू बड़ा गफूर रहीम है करीम है तू गनी है तू अलीम है तू वहाब है तू या हय्यो या क्यूम या का या रहम याहमीन हमारे ऊपर करम कर या तू वादहुला शरीक है या हमारे आखिर नबी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सद के हमारे ऊपर रहम कर हमारी परेशानियाँ ख़त्म कर हमारे जो भी दिली ख्वाहिशात हैं हमारे हर नए ख्वाहिशात पूरे कर हमारे हर मकासद पूरे कर हमारी परेशानियाँ ख़त्म कर दे हमारे जो भी दिल की ख्वाहिशात हैं हमें मांगना नहीं आता बिन मांगने अता फरमा हमें मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फरमा मेरे परवरदिगार तू बड़ा गफूर रहीम है तू रहम करने वाला है हम गुनाहगार हैं बद किरदार हैं खताकार हैं माफ़ी के तलबगार हैं तेरे बंदे हैं हमें सीधे रास्ते पर चला ऐसे रास्ते पर चला जिस पर तू राजी तेरा प्यारा महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा व सल्लम राजी आले बैत राजी साहब कराम राजी अपने नेक बंदे जिस रास्ते पर चलते या का वैया का नस्तिन हमें उस रास्ते पर चला परवरदिगार हमारी दुआएं मंजूर कर परवरदिगार जो बे औलाद है उन्हें नेक उलाद अता फरमा जो तंग दस्त है उनकी तंग दस्ती ख़त्म कर परवरदिगार जो परेशान है उनकी परेशानियाँ ख़त्म कर जो कैद है उन्हें रिहाई अता फरमा परवरदिगार जो बीमार हैं उन्हें हजरत इमाम जैनदीन आलाम के बीमारी के तो उनके सदके उन्हें सियत याबी अता फ़रमा बार हजरत जनाब इमाम हजरत अली असगर का वास्ता जो बे उलाद उनलाद नीना अता फरमा बार ला हमारी बेटियों के पर्दे महफूज रखना हमारी माओ के पर्दे महफूज रखना हमारी बहनों के पर्दे महफूज रखना हम उनको सबको बुरी नज़रों से बचाना अपने रस्ते पर चला बार हमें मांगना नहीं आता बिन मांग अता फ़र्मा आमीन या रब ला या ला हमें मांगना नहीं आता या लि के अलावा किसी का मोहताज न कर या अल्ला अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर या अल्लाह अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज न कर या अल्लाह हमारी दुआएं कबूल कर आमीन या याब्दुल्लामी अल महम्मद वालमहमद गोसेप इंटरटेनमेंट चैनल फाइव की जानब से फिर साजिद हुसैन शाह की जानब से वालेकुम चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें